हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y35 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको ना कुछ यहाँ पे छोटे-छोटे प्रोसेस यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए, आपको सबसे पहले तो करना क्या है, अपने फ़ोन के स्टेटस बार में आपको चेक करना है कि आपका ब्लूटूथ जो है कहीं चालू तो नहीं है, और चालू है तो किसी डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। अगर किसी डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है ना हमारा ब्लूटूथ, तो हमारे मोबाइल फ़ोन में से स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो इसे बंद कर देना है ब्लूटूथ को। और ये भी चेक करना है कि आपका स्टेटस बार में साइलेंट मोड एक्टिवेट तो नहीं है। अगर फ़ोन साइलेंट मोड पे है तो साइलेंट मोड से हटा देना है। ठीक है, और ये भी चेक करना है स्टेटस बार में कि आपका जो एयरप्लेन मोड होता है ये कहीं चालू तो नहीं है। अगर ये भी चालू है तो इसे बंद कर देना है। ठीक है, इनमें से कोई सा भी चालू हो सकता है। ठीक है ना। अब देखिए, अगर यहाँ पर आपका ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है, डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर आपकी चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। अगर स्टेटस बार में डू नॉट डिस्टर्ब का ये आइकन नहीं मिलता है तो आपको करना है क्या, मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको है ना नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सबसे ऊपर डू नॉट डिस्टर्ब के सामने वाला बटन अगर आपका चालू है तो इसे आपको बंद करके रखना है। ब्लैक कलर में बटन बंद करके रखना है। ठीक है, तो ये डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के मैंने आपको दो तरीके बता दिए। ठीक है ना। तो ये कुछ छोटी छोटी आपको कंफर्मेशन कर लेनी है। अगर आपके ये चालू रहते हैं तो आपके फोन में से जो है ना स्पीकर की साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना। अब दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको कुछ और भी प्रोसेस बताता हूँ। देखिए, यहाँ पर आपको अपने फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, देखिए रीस्टार्ट कैसे करेंगे, मोबाइल फ़ोन के साइड में ना एक पावर बटन होता है। पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है तो स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे आपको टैप कर देना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके और बाद जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए कमी ये हो सकती है कि मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है ना। अब दोस्तों, इसके बाद आपको एक काम और करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है नीचे की साइड में, स्पीकर को आपको जो है ना हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है ना कि हम अपने फ़ोन को जब रेगुलर यूज़ करते हैं तो स्पीकर के अंदर ना धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपको जो है ना हल्के हाथों से स्पीकर को साफ करना है। ज़्यादा प्रेशर या ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं पूरी तरीके से, और स्पीकर पूरी तरीके से खराब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना। अब दोस्तों, यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना कि मोबाइल फ़ोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हमें पता नहीं चलता है, और सिस्टम अपडेट ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो मोबाइल फ़ोन का सिस्टम अपडेट आप कैसे चेक करेंगे, इसके लिए मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको पहले चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको जो है ना ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम अपडेट का। सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने फोन को एक बार रीसेट कर देना है। ठीक है ना। अब रीसेट कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फोन का एक बार जो है सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे, आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन में जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको रीसेट करने से पहले ना दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है वो सारा डेटा आपको किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लेना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको पहले से नोट करके रख लेना है। ठीक है ना। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ये आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो ये सारे प्रोसेस दोस्तों आप यूज करेंगे मेरे बताए हुए, तो आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना है और वहां पर अपने फोन को दिखा देना, वो आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे। क्योंकि दोस्तों, मैं आपको सर्विस सेंटर जाने की सलाह इसलिए दे रहा हूं क्योंकि हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए हैं ये मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर हार्डवेयर की वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।